हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। और आज का हमारा टॉपिक है गूगल क्रोम के बारे में। अगर आपके गूगल क्रोम पे अगर आपने यूट्यूब चलाया तो उस पर साउंड नहीं आ रहा है तो ये एक इशू हो सकता है। तो ये इशू कैसे रिजॉल्व करें उसके बारे में ये वीडियो आज का। तो यहाँ पे टॉप मोस्ट कॉर्नर पे आपको 3 डॉट दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जाना है, उसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स में। जैसे ही आप सेटिंग्स में जाओगे तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आके आपको एडवांस में जाना है। एडवांस जैसे आप एडवांस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे नीचे आपको आना है। उसके बाद साइट सेटिंग्स पे जाना है। साइट सेटिंग्स पे आप देख सकते हो यहाँ पे सब कैमरा, माइक्रोफोन जो भी आपका यूज़ होता है गूगल क्रोम एप्लीकेशन में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अभी जो है साउंड्स में जाएंगे हम। तो पहली बात यह है कि यहाँ पे अगर देखिए, अभी मैं YouTube का वीडियो प्ले करता हूँ तो इसका आवाज़ आता है कि नहीं आता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलरेडी इसका जो साउंड है वो यहाँ पे मैं अनम्यूट करने की कोशिश कर रहा हूँ तो भी नहीं हो रहा है। तो सबसे पहला मेन रीज़न है, अगर आपका गूगल क्रोम पे साउंड नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप आके साउंड साइड पे आके चेक कर सकते हैं, म्यूट साइड्स दैट प्ले साउंड। तो यहाँ पे आपको इसको अलाउ करना है, अलाउ साइड टू प्ले साउंड। ये हो गई पहली बात। उसके बाद अगर आपका ये ऑलरेडी अलाउ है तो भी आपको गूगल पे कुछ भी अगर आप देख रहे हो गूगल पे यूट्यूब वगैरह, अगर आपको साउंड नहीं आ रहा है तो फिर क्यों नहीं आ रहा है। तो उसके बाद जो सेकेंड वे है, अगर आपको चेक करना है तो सेकेंड वे से आप यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपका स्पीकर का जो साउंड है 100% है, बट आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और ओपन वैल्यू मिक्सर पे जाना है। जैसे आप इस पे जाओगे तो यहाँ पे देखिए अभी गूगल क्रोम पे, तो यहाँ पे जैसे आप वॉल्यूम मिक्सर पे जाओगे तो यहाँ पे सबके साउंड जो है एनेबल है, बट गूगल क्रोम का जो साउंड है वो डिसेबल है। तो उसको आपको एनेबल करना है सिंपली। तो जैसे आप इसको एनेबल करोगे तो अभी हम गूगल पे जाके देखते हैं यूट्यूब के वीडियो का आवाज़ जो है हमको आ रहा है कि नहीं। कॉपीराइट आ जाएगा इस पर। तो देखिए, पक्षी, तुम्हें पता है तुम्हारी आंखों के सामने दुनिया। तो आप देख सकते हैं साउंड आ रहा है अभी। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू। जय हिंद।